टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट अमेज़न रेन फॉरेस्ट। फैक्ट नंबर 5 दोस्तों, अमेज़न रेन फॉरेस्ट में 39,000 करोड़ पेड़ मौजूद हैं, जिसमें करीबन पेड़ों की 16,000 प्रजातियां शामिल हैं और पूरी दुनिया की 20% ऑक्सीजन सिर्फ अमेज़न रेन फॉरेस्ट से आती है। फैक्ट नंबर 4 दोस्तों, साउथ अमेरिका की 70% जीडीपी उन इलाकों में प्रोड्यूस होती है जहां बारिश और पानी अमेज़न रेन फॉरेस्ट से आता है। फैक्ट नंबर 3 अमेज़न रेन फॉरेस्ट में करीबन 400 से 500 आदिवासी जनजातियां रहती हैं, जिनमें से करीबन 50 प्रजातियों की तो खुद की भाषा और खुद का कल्चर है और उनका बाहरी दुनिया से कोई कांटेक्ट नहीं है। फैक्ट नंबर 2 जब अमेज़न रेन फॉरेस्ट में बारिश होती है तो बारिश के पानी को जमीन तक पहुंचने में ही 10 मिनट का समय लग जाता है, क्योंकि वहां मौजूद पेड़ उस जंगल को काफी घना बनाते हैं। फैक्ट नंबर 1 दोस्तों, अमेज़न रेन फॉरेस्ट में पिछले 10 सालों से हर 3 दिन में किसी प्लांट या किसी एनिमल की एक नई स्पीशीज यानी प्रजाति पाई जा रही है। अगर आपको इस वीडियो की जानकारी थोड़ी भी पसंद आई हो तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जल्दी से दबा दीजिए।